बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम के ए फूड्स के किचन में आपको वेलकम करती हूँ। आज एक बार फिर सेहत के लिए एक बहुत ही मुफीद वीडियो के साथ हाजिर हूँ। खशखाश की चाय बनाएंगे आज हम। यहाँ बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो खशखाश के फ़वाइद अगर देखें तो बहुत ज़्यादा हैं। वज़न में कमी, आँख दर्द, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सर दर्द, जोड़ों का दर्द, नींद के मसाइल के लिए बहुत मुफीद है। कमर में दर्द है और घुटनों में दर्द है और ख़ास तौर पर अगर नींद नहीं आती है तो नींद के लिए और सर दर्द के लिए ये लाजवाब है खशखाश। इससे पहले इसके फ़वाइद पे मैं 2 डिफरेंट वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन आज की वीडियो में जो है ये सिर्फ़ नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये रेमेडी है। इससे पहले मैं खजूर की चाय की वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो ये खशखाश की चाय बनाएँगे आज यहाँ पर। तो मैं इससे पहले रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल बटन भी साथ में क्लिक कर दीजिएगा। तो ये खशखाश की चाय जो है ये ख़ास तौर पर सर दर्द और आपके अगर नज़ला ज़ुकाम खांसी से आप बेहाल हो रहे हैं, मौसमी जैसे मौसम तब्दील हो रहा है, हर एक को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, तो ऐसे में ये बहुत ही आपको इंशाल्लाह फ़ायदा देगी। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने खशखाश ली है। 2 चम्मच ये खशखाश से 3 या 4 कप आराम से बन जाएंगे। मतलब कि आप 1 कप चाय के लिए आधा चम्मच खशखाश का इस्तेमाल कर सकते हैं। वॉश इसे बहुत अच्छी तरह करना है क्योंकि इसमें काफ़ी मिट्टी होती है। इसे मैंने रात भर के लिए भिगो के रख दिया था। अगर आप भिगो के रखते हैं तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है, लेकिन अगर टाइम नहीं है तो फिर आप इसे जब बॉयल करेंगे तो उस सूरत में भी ये फ़ायदा देगी। तो इसे भिगो के रखने में ये ज़्यादा फ़ायदा देती है। इससे पहले मैंने 2 डिफरेंट वीडियो में खशखाश का हलवा और इससे पहले जो मैंने एक नट मिल्क की वीडियो बनाई है उसमें मैंने डिटेल से इसके फ़वाइद बताए हैं, इसके धोने का तरीका भी बताया है। आप चाहें तो वो वीडियो वहाँ पर जाके वॉच कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इसे अब सबसे पहले ब्लेंडर जार में हम डाल के अच्छी तरह से पीस लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे हवन-दस्ते में भी पीस सकते हैं। अगर ज़्यादा देर पहले की पीसी हुई है तो हवन-दस्ते में भी पीस जाएगी, और अगर उसका भी वक़्त ना हो तो आप इसको इसी तरह से ही बॉयल कर सकते हैं, क्योंकि बॉयल होने की सूरत में ये अपनी सारी तासीर जो है अच्छी तरह से निकालेगी पानी में या दूध में, जिस भी चीज़ में आप बॉयल करेंगे। तो आज हमने यहाँ पे क्योंकि चाय बनानी है तो 1 कप पानी डाल के मैंने इसे अच्छी तरह से ब्लेंड किया है। अब यहाँ पे पतीला ले लेते हैं और ये जो हमने खशखाश को ब्लेंड किया है ये इसमें शामिल कर लेंगे। तो ये जो चाय है ये काफ़ी आपको, अगर नज़ला ज़ुकाम से आप बेहाल हो रहे हैं तो बस ये चाय पीजिए, इसके कमाल फिर आप खुद देखेंगे। तो मैं अपने घर में मेडिसिन बहुत कम यूज़ करवाती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर्स के पास जाने की बहुत ही कम, मतलब कि मैं उँगलियों पे गिन सकती हूँ कि हम कितनी बार डॉक्टर्स के पास जाते हैं। तो मैं हमारे यहाँ या तो होम्यो मेडिसिन यूज़ की जाती हैं या फिर ये देसी अद्विया इस्तेमाल करवाती हूँ मैं बच्चों को। खुद भी घर में मेरी फैमिली में यही इस्तेमाल होती है और इनके काफ़ी ज़्यादा फ़वाइद होते हैं। तो अच्छा, खशखाश को हमने बहुत अच्छी तरह से बॉयल करना है, खूब खोलने देना है पानी को। अब यहाँ 1 कप पानी मैंने और शामिल कर दिया और अब इसमें जाएगी अदरक। तो ये जो साबित अदरक का टुकड़ा है ये इतनी ही ये अदरक मैंने यहाँ पे कटी हुई ली है। तो साबित मैंने आपको दिखाने के लिए ली है कि इतनी अदरक लेनी है। अब इसमें चीनी शामिल कर लेते हैं। आप चाहें तो चीनी की जगह शक्कर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेस्ट है। और पत्ती जितनी आपको पसंद हो इसमें पत्ती डाल लीजिए, कम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं। और अगर नींद के लिए करें तो फिर पत्ती ज़ाहिर है आप कम ही डालिए, क्योंकि ये चाय जो है नींद की कमी में भी फ़ायदा देती है। अलबत्ता फिर उस सूरत में आपको इसमें पत्ती कम डालनी चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है स्ट्रॉन्ग चाय फिर नींद उल्टा उड़ा देगी। अब इसमें मैंने इलायची भी शामिल कर ली है, 2 इलायचियाँ, और कुछ जोश आने के बाद इसमें दूध शामिल कर लेंगे। 2 कप यहाँ पर मैं दूध शामिल करूँगी। तो ये 4 कप 2 कप पानी था, 2 कप दूध है, तो ये उबलने खौलने के बाद 3 कप ही रह जाएगी। तो अच्छी तरह से इसे बॉयल कर लेंगे। क्योंकि मुझे स्ट्रॉन्ग पसंद है चाय तो मैंने थोड़ा इसे स्ट्रॉन्ग ही रखा है, और नज़ला ज़ुकाम खाँसी और थकन के लिए ख़ास तौर पर मैं ये बना रही हूँ। तो अगर आपको नज़ला ज़ुकाम के लिए बनानी है, आप चाहें तो पत्ती इसमें कम डाल लीजिए। नींद के लिए बना रहे हैं तो उसे दूध में ही खशखाश को बॉयल करके पी सकते हैं। और इससे पहले जो नट मिल्क की मैंने वीडियो बनाई है आपके, वो नींद के लिए बहुत ही लाजवाब है। वो नुस्खा बहुत ही कारआमद है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ज़रूर देखिएगा, ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। तो चाय बिल्कुल तैयार है। इसे आप नज़ला ज़ुकाम खाँसी आपको बहुत तंग कर रही है, ख़ास तौर पर छींक-छींक कर नज़ला ज़ुकाम से बेहाल हैं और किसी सूरत कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मौसमी तब्दीलियों में होने वाले नज़ला ज़ुकाम के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और एक तो फिर ये कुदरती पेन किलर है, सर दर्द में भी साथ ही ये अफ़ाक़ा देगी। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कीजिएगा। मिलते हैं।